बहुत सिंपल स्टेप है जो आपको देखनी है, फॉलो करनी है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंजेस सेट करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करेंगे। सेटिंग ऑन करने के बाद में यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड एंड वर्जन का। आपको साउंड एंड वर्जन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको रिंगटोन पे क्लिक करना है। रिंगटोन पे क्लिक करने के बाद में आपको काफ़ी सारी रिंगटोन देखने को मिल जाती है। जो भी आप सेट करना चाहते हैं आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं इस तरह से। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।